हेलो फूडीज, कैसे हो आप सब। तो आज बनाएंगे मसाला मैक्रोनी पास्ता। जिसको बनाने के लिए 1 कप मैक्रोनी को मैंने गर्म पानी में डाला। इसमें नमक और थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ और इसको 5 मिनट के लिए बॉईल कर लूंगी। मैक्रोनी बॉईल होने के बाद में इसका तड़का तैयार करेंगे, जिसके लिए थोड़ा सा तेल, जीरा, अदरक, लहसुन और थोड़ी सी हरी मिर्च डालकर इसको सौते कर लेना है। एक प्याज डालनी है। प्याज जैसे ट्रांसलूसेंट होने लगे इसमें टमाटर डालनी है, शिमला मिर्च डालनी है। इसको थोड़ा सौते कर लेना है। इसमें नमक, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, जीरा पाउडर थोड़ा सा डालिए और डालकर इसको अच्छे से मिला लीजिए। ये तड़का हमारा जो मसाले का तैयार हो गया है। अभी इसमें हमारी बॉयल मैक्रोनी ऐड कर देनी है।